अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप कि आप इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। ये आपको जो नज़र आ रहा है ये है मड वोल्कानो और ये है अज़रबैजान में। और ये देखिए कुदरती तौर पे ज़मीन से जो मड निकल रहा है ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये है अज़रबैजान का इलाका।